40 लोग आपके साथ बैठ के आपकी सिर्फ कहानियां सुन रहे हैं। अब उनको पता है आप झूठ बोल रहे हो कि भैया एक बार जंगल में गया और चीता सामने पड़ा और एक चाटा मारे चीता। उसको पता है कि तुम कुत्ते को नहीं मार सकते हो चाटा, लेकिन लोग तुरंत उसमें से खड़ा होकर बोलेगा कि भैया हाँ पापा बता रहे थे जब आप पापा भी आपके साथ गए थे भाई कि भाई मैं झूठ बोल रहा हूँ, तुम काहे खड़ा होकर झूठ बोल रहे हो। उसको पता है मैं झूठ बोल रहा हूँ। ये काम करता है पैसा।